ठीक है सर, मैं कर दूंगा। गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आर यू लिसनिंग? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। टेल मी हाउ आर यू? टेल मी देन। गुड मॉर्निंग सर। गुड मॉर्निंग टू वंस मोर, वंस अगेन। Good morning to all of you. And today, as you know, we have started this lesson. Yesterday we started this lesson. Good morning. Good morning. Good morning, sir. Good morning. Good morning to all of you. इंग्लिश के हमारा कलर आते हैं ना। नाउ इफ आई एम गिविंग यू द चांस टू स्पीक, इट डजंट मीन दैट यू विल स्पीक इन व्हाट एवर लैंग्वेज यू वांट। कि आप ज्यादा डिस्टर्ब करेंगे तो फिर मैं म्यूट कर दूंगा, फिर आप पूछ नहीं पाएंगे। इसीलिए आप लोग टेल मी अबाउट व्हाट अबाउट द होमवर्क यस्टरडे यू हैव डन और नॉट। आप लोगों ने कल वाला होमवर्क किया है? वही डायग्राम फिगर कंप्लीटेड है, फिगर 2.2 एंड फिगर 2.3। So yesterday who have done the figure 2.2 and maybe the figure 2.3, it means so how many students have done the homework? I think I have done my homework. Sorry? Those students who are joining today, so yesterday homework was to draw diagram figure 2.2 and figure 2.3, in which the homework is related to latitudes, and the second is the important latitudes and heat zones. So if we talk about the figure 2.3, even when we talk about the figure 2.3, yesterday we have discussed. देखिए बच्चे बहुत आवाज आ रही है, प्लीज मेंटेन साइलेंस। अगर आपके आपके पीछे बैकग्राउंड में अगर साउंड हो रहा है तो प्लीज मेंटेन दिस, फिर आप लोग को दिक्कत हो सकती है। ध्यान से सुनिए, फिगर 2.3 में यस्टरडे वी हैव आई ड्रॉ द डायग्राम and also what also understood about their heat zones, not only the heat zones, because in the globe or regarding the, because we have discussed about the globe is a true model of an earth. Clear? Thereafter we have discussed about the torrid zone, temperate zone, and last one is frigid zone. And not only this, according to this we have also discussed about the degrees at where these zones lies, on which degrees. Figure 22 raised to 1 upon 23 raised to 1 upon 2 kya hai territorial zone dono taraf, beech mein jahan se line cross karti hai, kal maine discuss kiya tha usme se kisko kin bachcho ko sam hello kin bachcho ko wo diagram jo figure 2.3 maine discuss kiya tha samajh mein nahi aaya hai? So those who are attached with me in the class, they will understood. जो बच्चे क्लास में अटैच थे वो बच्चे तो समझ गए होंगे, लेकिन बाकी लोग जो अटैच नहीं है एक बार इसको देखेंगे तो समझ जाएंगे। ठीक है, सो एक्सिस, तो द
the one word we have discussed about the axis start from today. अगर कल वाले में से किसी को पूछना है तो पूछ सकता है, लेकिन जब लास्ट के 10 मिनट्स बचेंगे तब. Now start with the axis. What is called axis? In Hindi, the axis is known as aksh. Here? Duri. So, yes, duri or whatever aksh. When we draw the globe, Global latitude and longitude. Yes, my drawing is very poor, so don't. So when we talk about this globe, the globe is a true model of Earth. So when we see, whenever you see the globe, it is always in the tilted position. What does it mean, tilted? Yes, sir. Who will tell me about the tilted? Sir, jhuka hua. Yes, jhuka hua. Jhuka hua. जैसे इटली में जो पीसा वॉल है वो झुका हुआ है, इस तरह से अर्थ जो है वो झुका हुआ है. 23 राइज टू 1/2 डिग्रीज की तरफ जो है कि टिल्टेड है. ठीक है, तो और मैंने कल आपको बताया था बीच से जो क्रॉस करता है वो क्या है, इक्वेटर है. सुनना आप सब बच्चों को, इक्वेटर. यस, दिस इज द लाइन व्हिच इज जस्ट एन इमेजिनरी लाइन व्हिच जस्ट पासेस थ्रू ऑफ इट. इज इट क्लियर? सुनो, एंड यस्टरडे वी आल्सो डिस्कस अबाउट द एनपी एंड एसपी. दिस पी इज आल्सो समटाइम्स इट्स डिसाइड विद द हेमिस्फीयर. हेमिस्फीयर भी वही चीज है, बस पोल्स अलग अलग है. पोल्स एंड दिस इज आल्सो नोन बाय द नेम ऑफ नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, साउदर्न हेमिस्फीयर, ईस्टर्न हेमिस्फीयर, वेस्टर्न हेमिस्फीयर. क्लियर? नाउ द पैरेलल्स ऑफ द लैटिट्यूड. सो व्हेन वी टॉक अबाउट द पैरेलल्स ऑफ द लैटिट्यूड, नो नीड टू स्पीक अगेन एंड अगेन. गुड मॉर्निंग. Those who have joined the letter, please listen. Parallels of latitudes. Clear? So when we talk about the parallels of latitude, it means, पहली बात तो एक चीज कि latitude और longitude अभी आपको समझना है. देखिए सिंपल सा है, जो लेटा हुआ है ऐसे वो क्या है, लैटिट्यूड है. वो लेटा हुआ है वो लैटिट्यूड है. और जो लॉन्ग है, लॉन्ग मीन्स लंबा है, वो क्या है, वो लॉन्गिट्यूड है. लॉन्गिट्यूड. यू विल नेवर फॉरगेट अबाउट बाय दिस मेथड द थिंग विच इज लाई डाउन. जो लेटा हुआ है वो लैटिट्यूड है, और जो लॉन्ग है, लंबा है, वो लॉन्गिट्यूड. Clear? You have doubt? I think it is clear. Which one is latitude and which one is longitude? Then there, at this poles, just we talked about yesterday, at the zero degree, the equator zone lies on the 0 degrees. And also, when we talk about this is what. जो स्टेट होता है बिल्कुल क्या है, 90 डिग्री का एंगल है, तो ये 90 90. और ये पूरा सर्कल कितने डिग्री का हो जाएगा? एक पूरा सर्कल कितने डिग्री का होता है बताइए? 360. वेरी गुड, 360 डिग्री का हो जाएगा. ये हाफ में इसको कर देंगे तो ये 180 का हो जाएगा. आई डोंट हैव टू टेल अबाउट द मैथमेटिकल स्ट्रक्चर, बट द अर्थ शेप इज जॉइड एंड द जॉइड इज टेकन from the word geometry. So that's why the whole earth is divided into 360 degrees. Is degrees ke base pe hum kisi bhi country ka jo latitude aur longitude ko find out karte hain. theek hai, kyun is tarah se jis tarah se plane fly karte hain
तो वो डिग्रीज के बेसिस पर ही फ्लाई करते हैं, उनकी लोकेशन को डिग्रीज के बेस पर ही बताया जाता है कि वेयर दे वर फ्लाई. क्लियर? नाउ यस्टरडे वी हैव डिस्कस अबाउट, आप लोगों इसमें से कुछ पूछना है तो पूछ सकते हैं, ना अदरवाइज. पैरेलल क्या होता है? बराबर. तो आप देखेंगे कि आपने जो फिगर ड्रॉ किया था कल वे फिगर 2.2 में, ये फिगर 2.2 में ऐसे ऐसे है, तो ये पैरेलल्स हो गया ना, पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड, बराबर बराबर चल रहे हैं, तो दिस वन इज नोन एज पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड. हेमिस्फीयर, हेमिस्फीयर मींस गोलार्ध, गोलार्ध माने सिंपल, जैसे हम पोल को कहते हैं ना, तो पोल के प्लेसेस पर उसको हम हेमिस्फीयर भी कह सकते हैं. इन हिंदी इट इज नोन एज गोलार्ध, गोलार्ध मींस द गोला, तो क्योंकि ग्लोब क्या है, गोले जैसा है, तो उसके बीच में जितना उत्तरी गोलार्ध, ये दक्षिणी गोलार्ध हो जाता है, ये उत्तरी गोलार्ध है, इसको हम नॉर्थ पोल भी कहते हैं और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर भी कहते हैं. ठीक है, तो वही पोल ही पोल, पोल यहाँ पर और ये पूरा मतलब हेमिस्फीयर और पोल में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, उसको हम पोल भी कह सकते हैं और हेमिस्फीयर भी कह सकते हैं. व्हाट इज लैटिट्यूड? लैटिट्यूड, लैटिट्यूड अक्ष होता है, देशांतर रेखाएं इन हिंदी. कीप क्वाइट, रख दो, रख दो, कीप क्वाइट. ये लैटिट्यूड है, ठीक है, तो लैटिट्यूड कैसा है, तो ये लैटिट्यूड जो आपका डिग्रीज बताता है, फिर आपका डिग्रीज भी देखिए सिंपल सा है, कभी कभार हो सकता है कि एक ही डिग्रीज पे दो कंट्री लाई करें, एक ही डिग्रीज पे दो कंट्री लाई करें, लेकिन इसको फिर आपको पूरा डिनोट करना पड़ता है कि देखिए मान लीजिए जैसे इधर ही है कोई, इधर भी 30 डिग्री 180 हो गया, तो 20 से 90 हो गया, तो इधर भी होगा आपका 15, 30, तो 30 इधर भी होगा, 30 इधर भी होगा, तो आपको पूरा बताना पड़ेगा वेयर दिस कंट्री लाइज. जैसे 30 डिग्री ईस्ट, नॉर्थ वेस्ट या साउथ वेस्ट, पूरा डिग्रीज बताता है. एग्जांपल के लिए देखिए, इफ यू सी एट द पेज नंबर 11, द वैली ऑफ ईच लैटिट्यूड इज देयरफॉर फॉलोड बाय द आइदर द वर्ड्स नॉर्थ और साउथ, सो दैट्स व्हाई वी टॉक अबाउट एन पी और एस पी. एस पी और एस पी में भी डिग्रीज होंगी, सेम होंगी, लेकिन उसको आपको शो करना पड़ेगा वेदर इट लाइज इन नॉर्थ और वेदर इज लाइज इन साउथ. ठीक है, अब देखिए, जनरली दिस इज इंडिकेटेड बाय द लेटर एन और एस. क्लियर हो गया? एन आपका नॉर्थ दिखाएगा और एस साउथ दिखाएगा. फॉर एग्जाम्पल, बोथ चंद्रापुर इन महाराष्ट्र, कीप क्वाइट, चंद्रापुर इन महाराष्ट्र इंडिया एंड बेलो हॉरिजॉन्ट इन ब्राजील साउथ अमेरिका लोकेटेड ऑन द पैरेलल्स ऑफ अबाउट 20 डिग्रीज लैटिट्यूड, बट द फॉर्मर इज 20 डिग्री नॉर्थ ऑफ द इक्वेटर एंड लैटर इज 20 डिग्री साउथ ऑफ इट. मतलब दोनों एक ही डिग्रीज में है, लेकिन एक नॉर्थ में और एक साउथ में. क्लियर? ये देन इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड. अब ये आप समझ लीजिए इंपॉर्टेंट पैरेलल्स ऑफ लैटिट्यूड. कल मैं बता चुका था, बस वही चीज है, इसके नेम को थोड़ा समझना है कि क्या है क्या नहीं है. देखिए देखिए, और मेरी ड्राइंग थोड़ी खराब है, थिंक अबाउट दिस इज ग्लोब. Then the equator just passes through it. Once more, see this. Yesterday we talked about the torrid zones. Here, the torrid zones lie at the 23/1/2 degree north, and this is 23/1/2 degree south. Here, so yesterday we talked about this one is torrid zone both. Whether it is north and whether it is in south. So if you see this, then it is also known by the another, this line is also known by the another name. It is not about the just degrees.
this line is also known as Tropic of Cancer. I tell you about the simple way how to learn it. Yeah, both Tropic of Cancer and the just line just passes from the south. This is Tropic of Capricorn. ठीक है, अब इसमें आप बहुत से बच्चे कंफ्यूज रहेंगे कि सर कैप्रिकॉन वाली और कैंसर वाली हम लर्न नहीं करते हैं. सिंपल सा है, इसको ध्यान से देखिए. यू ऑलवेज सम स्टूडेंट्स और सम बॉयज एंड गर्ल्स वियर द कैप. कुछ बच्चे टोपी पहनते हैं. तो यहाँ पर जो आपको कैप पहननी है वो उल्टी पहननी है. मतलब ये नीचे वाली लाइन जो है ऊपर की तरफ नहीं, नीचे वाली लाइन को कैप. कैप मींस कैप्रिकॉन. ठीक है, तो ये लर्न हो गया. ये दोनों की दोनों 23 पर है. नीचे वाली जो लाइन जो है वो कैप कैप है. कैप इसमें आप उल्टी पहनेंगे तो कैप्रिकॉन है. ऊपर वाली कैंसर, ऊपर वाली कैंसर, नीचे वाली कैप्रिकॉन. क्लियर? क्लियर है? बाकी कल मैंने आपको बताया था ये आपका टॉरिड जोन हो गया. ठीक है, फिर आपका अब लिखना जरूरी है, नहीं तो फिर टॉरिड और टेम्परेट दोनों की स्पेलिंग लेटर एक ही से है. ये टेम्परेट हो जाएगा, ये भी दोनों टेम्परेट. ये एफ मींस फ्रिजिड हो गया. डिग्रीज आप जानते हैं, ये 66 rise to 1/2 degree south, 66 rise to 1/2 degree north, and this is 90, this is freeze, frigid zone. So both north and south. Upper side is related with Arctic. South or north? And this one is Antarctic. It is given. Clear? Degrees? Ye ho gaya. Then Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn. Then what? Then the Arctic Circle. The Arctic Circle is above. And this one is Antarctic Circle. Oh yeah. Clear? South of the equator, north of the equator. This is also lies in the frigid zone. Torrid zone, temperate zone, frigid zone. अंटार्कटिक लिखे है कि आर्कटिक लिखे है. आर्कटिक ऊपर है. वंस मोर, आर्कटिक, सॉरी, ए आर सी टी आई सी, दिस वन इज आर्कटिक. क्लियर? अंटार्कटिक, अंटार्कटिक, दिस वन इज राइट स्पेलिंग, अंटार्कटिक. क्लियर? क्लियर है? नाउ मूव. The heat zones of the earth. When you change the page at the page number 12, the heat zones of the earth. Clear? When we talk about the heat zones, the heat zones is resembling with the torrid zones. The zones which is nearer to the equator, they faces too much heat. The zones which are nearer to the equator zones, they will face the extreme heat. So that's why these are known as heat zones. Clear? And this is also known as torrid zone. Then above we have discussed about above 23 rise to 1/2 degrees up to 66. It lies in 66, and this is also. So this is related with the temperate zone. Clear? Where you will not face too much heat, not face too much cold. So it is like a mild temperature. Uska temperature bahut hi garam nahi hota hai, na hi bahut zyada thanda hota hai, middle mein rehta hai. Theek hai? Jaise fridge se pani ki bottle nikal ke peete hain, bahut na hi thandi hoti hai, na hi bahut garam hoti hai. Aur freezer wala ek hota hai, freezer hota hai na, freezer upar ekdam jisme barf jam jati hai, to wo wala bilkul jo hai frigid zone. Clear?
लैटिट्यूड हो गया, लॉन्गिट्यूड. क्लियर? नाउ मूव टू द लॉन्गिट्यूड. सो व्हेन वी टॉक अबाउट द लॉन्गिट्यूड, लाइन जस्ट लाइक दिस इज लॉन्ग, लंबा इज लॉन्गिट्यूड. क्लियर? मतलब जो लाइन नॉर्थ से साउथ की तरफ जाएगी वो क्या है? लॉन्गिट्यूड. और जो लाइन वेस्ट से ईस्ट, या कह सकते हैं ईस्ट की तरफ जाएगी, वो लैटिट्यूड. मेरी आवाज बुरी आ रही है लेकिन आप लोग डिस्टर्ब कर रहे हैं बहुत ज्यादा, इसलिए मैं अब आपको सोच रहा हूँ म्यूट कर दूं. Now clear? Then longitude, same thing. Longitude के बारे में मैं बता चुका हूँ आपको, latitude समझा चुका हूँ. ऐसा by chance ही कोई point होगा जो नहीं समझाएगा, और जो नहीं भी समझाएगा I will give you the 10 minutes at the last to ask the questions. Clear? So I think are you comfortable with me and understanding? जिन बच्चों को समझ में नहीं आ रहा हाथ खड़ा करें, जरा मैं देखूं कोई ऐसा बच्चा जिसे समझ में नहीं आ रहा है. Then we will move to another line which is known as prime meridian. चलिए prime meridian. ये आप लोगों को समझ आ गया होगा. ये दोबारा ये मैं पिक्चर को ये ड्राइंग इस डायग्राम को मैं इरेज कर रहा हूं. Now I am raising and drawing the writing the another things, and this is related with what is prime meridian. The prime meridian, a line just passes through it, middle of it, which also created the 0 degrees. Just passes through the 0 degrees, and just line just passes through. If you see this. Once more, I will draw this globe diagram, and just a line through passes the middle of it, not in that way, in the longitude way. It also, this line is known as PM. This is known as prime meridian, and if this line just passes through the Britain, or we can say England. इंग्लैंड से ये पास करती है लाइन, ठीक है, जिसको रॉयल ऑब्जर्वेटरी के पास से और उसी के बेस पर एंड ऑन द बेसिस ऑफ इट द होल वर्ल्ड टाइम इज क्लासिफाइड. उसी के बेस पे पूरी दुनिया के टाइम को हम क्लासिफाई करते हैं, मतलब उसको बताते हैं. क्योंकि आप कभी भी मैच देखते हैं तो मैच जब देखते हैं तो मैच में आप लोग देखते होंगे कि दो तरह का टाइम टेबल टाइम बताता है. एक इंडियन स्टैंडर्ड टाइम और एक इंटरनेशनल बताता है. इंटरनेशनल का टाइम चल रहा है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो हमारी कंट्री के लिए है, जो हमारी कंट्री के लिए है, आर यू लिसनिंग? यस सर. तो लाइन जो बता रहे हैं ध्यान से, फिर मैं म्यूट कर दूंगा, बातें करेंगे. तो ये लाइन जो पास करती है तो दो टाइमिंग को हम लोग, एक तो पूरे वर्ल्ड के लिए जो एक ही सेम होती है, जनरल होती है पूरे वर्ल्ड के लिए, IST लिखा है. यस, IST, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम, ठीक है. अब दोनों से भी हो सकता है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड टाइम भी हो सकता है, इंडियन भी, इसलिए मैं अब, लेकिन इसको मान लीजिए इंडियन स्टैंडर्ड टाइम. प्लीज सबको म्यूट कर दीजिए.
म्यूट करना ही पड़ेगा, जिस तरह से बात करते हैं मुझे लगता है म्यूट करना पड़ेगा। इंडियन स्टैंडर्ड टाइम से आप म्यूट करके पढ़ाते हैं तो अच्छे से समझ में आता है। चलिए फिर इंडियन स्टैंडर्ड टाइम सबको कर Nights become mute. Now, see this. Now, see this. This is Indian Standard Time. This one is related to the IST, and the another is international. International is a general time for the whole world. जैसे आप देखते हैं कि इंडिया के लिए अलग है, आपकी कुछ नेबरिंग कंट्रीज हैं, तो नेबरिंग कंट्रीज में ले लीजिए टाइम, एक इधर और एक इधर। अब देखिए जो जो वेस्ट की तरफ इंडिया की नेबरिंग कंट्री है, इसको मान लीजिए पाकिस्तान और इसको मान लीजिए बांग्लादेश। सो व्हेन वी टॉक अबाउट द पाकिस्तान एंड बांग्लादेश, पाकिस्तान स्टैंडर्ड टाइम फॉर देयर ओवर कंट्री, और जब हम उसको अपनी कंट्री से डिफरेंशिएट करते हैं, कंपेयर करते हैं, तो वहां पर आधा घंटा वो लोग हमसे लेटर होता है, बाद में हमसे आधा घंटा वो पीछे है, और बांग्लादेश वहीं पर ईस्ट की तरफ है तो हमसे हाफ एन आवर क्या है अर्लियर है। ठीक है, हाफ एन आवर अर्लियर है, क्लियर? ये आवर है, आप लोग कंफ्यूज ना हो, ये हाफ है माने कि 30 मिनट्स। लेकिन जो रॉयल ऑब्जर्वेटरी लाइन जो होती है उससे इसको टाइम को सेट जब करते हैं, तो रॉयल ऑब्जर्वेटरी वाले में क्या होता है कि एक इंटरनेशनल टाइमिंग होती है। सो इन द इंटरनेशनल टाइमिंग, दिस इंटरनेशनल टाइम वेयर दिस लाइन जस्ट पासिस, क्लियर, दिस इज नोन एज जीरो टाइमिंग, व्हाट एवर इट जीरो, क्लियर? तो जीरो टाइमिंग है, और इंडिया की जो टाइमिंग है वो इससे 5.5 आवर्स अहेड है। ठीक है, 5.5 आवर्स का मतलब कि अगर इंग्लैंड में रात के 12 बज रहे हैं, 12 को मान लीजिए जीरो, यहां से टाइमिंग स्टार्ट होती है, ठीक है, तो इंडिया में सुबह के 5:30 बज रहे होंगे, मतलब इंडिया टाइम इज 5.5 आवर्स इज अहेड देन द व्हाट इंग्लैंड टाइम। सो इन द कंपैरिजन, सो ऑन द बेसिस ऑफ द रॉयल ऑब्जर्वेटरी लाइन द होल वर्ल्ड टाइम इज क्लासिफाइड फ्रॉम दैट टाइमिंग, प्राइम मेरिडियन से उसकी टाइमिंग को काउंट करते हैं। इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, if you see at this back at the figure 2.8 at the page number 14, come to the page number 14, everyone see the different time zones of the world. So when you see the different time zones of the world, every line it's like this, if it's like this in this, it completed 15 degrees. Every line is just completed what? It's about the degrees. और ये degrees जो है, क्योंकि ये degrees जो है, एक जो line जो है, एक hour को, 1 hour को ahead करती है, और ये हमेशा जो है 15-15 degrees पे ahead करती है। तो आप जैसे कि आप आगे class में जाते हैं, तो आप जब बार ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो ये प्लस की तरफ जाते हैं और ये माइनस की तरफ, मतलब जब रॉयल ऑब्जर्वेटरी लाइन से इधर की तरफ जाएगा तो उसकी टाइमिंग प्लस में होगी, इधर जाएगा तो माइनस में, ठीक है, इधर जाएगा तो
माइनस में होगा, ठीक है। अब यहां से जैसे मान लीजिए कि हमने इसको आप 15 डिग्रीज पे अहेड जाते हैं तो वन आवर अहेड हो गया, और यही जो 15 डिग्रीज बैक की तरफ जाएगा तो ये माइनस वन हो जाएगा। मतलब कहने का ये है मतलब कि यहाँ पर जैसे कि रात के 12 बजे तो यहाँ एक घंटा ऐड हुआ तो एक बज गया रात का एक, तो यहाँ पर क्या होगा 11 o'clock होगा। जैसे के लिए आप अमेरिका के टाइम को देख लें, इसमें अमेरिका यूएसए -7 लिखा है, ठीक है, यूएसए -7 की तरफ लिखा है। तो -7 का मतलब क्या है, अगर इंग्लैंड में रात के 12 बज रहे हैं तो अमेरिका में क्या टाइम हो रहा होगा, जो भी है 00 टाइमिंग मान लीजिए, जीरो टाइमिंग, तो अमेरिका में क्या टाइमिंग होगी जब इसको हम 7 कर दिए, तो बताइए इसका मतलब कि शाम के वहां 5 बज रहे होंगे, 5 PM नॉट AM। रात में 12 बजे के बाद AM और PM होता है, आफ्टर मेरिडन और प्राइम मेरिडन, ठीक है, ये क्लियर है। नाउ यू गिव द चांस टू आस्क द क्वेश्चंस, मोस्ट प्रोबेबली दिस लेसन इज गोइंग टू बी एंड, स्टिल आई गिव द चांस टू आस्क द क्वेश्चंस, इफ यू हैव एनी डाउट यू कैन आस्क। यस टेल मी, are you listening? Sir, what is prime meridian? Prime meridian is an imaginary, yes, sir. Also an imaginary line. Prime meridian is also an imaginary line which classified, or which can, we can say in a simple sense, it standardized the whole world's time. उसको जनरल टाइम में लेता है, वहीं से टाइम डिनोट होता है, क्लियर है सर? ठीक सर, वन मोर टाइम वाला, टाइम वाला, टाइम में देखिए प्राइम मेरिडियन हो जाएगा ये सिंपल जो लाइन जहां से जो पास करती है बीच से, इसको हम प्राइम मेरिडियन कहते हैं, शॉर्ट फॉर्म में लिख रहे हैं पीएम हो गया प्राइम मेरिडियन, ठीक है। तो यहाँ से ये रॉयल ऑब्जर्वेटरी लाइन है जो इंग्लैंड से पास करती है, और यहीं से पूरे वर्ल्ड की टाइमिंग को हम लोग डिनोट करते हैं कि कितना वो ऐड है, जिसको हम प्राइम मेरिडियन टाइम को हम एक और दूसरे नाम से जानते हैं, रॉयल ऑब्जर्वेटरी तो मैंने आपको बताई, एक कहते हैं उसको हम स्टैंडर्ड, तो हम एक और नेम से डिनोट करते हैं, आप लोगों में से कौन बताएगा उसका एक और नेम होता है सर? हाँ, ग्रीनविच मीन टाइम, दिस इज ऑल्सो नोन बाय नेम एज ग्रीनविच मीन टाइम। क्लियर? तो यहां से टाइमिंग पूरी की पूरी जनरलाइज होती है, कह सकते हैं कैटेगराइज होती है। क्लियर सर? प्लस और माइनस वाले, प्लस और माइनस का मतलब कि जैसे मान लीजिए कि आप पहले बुक में देखिए, आप तब समझ सकते हैं। फिगर 2.8 देखिए, टाइम जोन ऑफ द वर्ल्ड, एक बीच में एक लाइन होगी ऐसे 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 करके ड्रॉ की है, तो इसको मान लीजिए कि लॉयर यही प्राइम मेरिडियन है, यह रॉयल ऑब्जर्वेटरी लाइन है, ठीक है, रॉयल ऑब्जर्वेटरी लाइन जिसको ग्रीनविच मीन टाइम भी कह सकते हैं, ठीक है। तो ग्रीनविच मीन टाइम मैंने बताया, ध्यान से सुनिए, डिस्टर्ब मत कीजिए, जिसको नहीं सुना है बार बार पूछेगा, लेकिन एक का फिनिश हो जाएगा उसके बाद, ये समझ आ रहा है आपको, लिख रहा है? तो यहाँ से जो yes. जो जो टाइमिंग है, जैसे मैंने बताया कि यहाँ से लाइनिंग जो जाएगी वो प्लस में जाएगी, मतलब टाइम प्लस में जाएगा, मोरओवर होगा, और यहाँ से माइनस पीछे जाएगा। जैसे मान लीजिए रात के 12 बज गए, इसको जीरो टाइमिंग ले ली, तो यहाँ से प्लस जाएगा, जैसे मैंने बताया कि एक जो लाइन जो ड्रॉ हुई है ऐसे डिग्रीज वाली, एक जो डिग्रीज है वो एक लाइन 15 डिग्रीज को डिनोट करती है, ठीक है, 15 डिग्रीज को डिनोट करती है। इसको कैसे समझ सकते हैं आप, मैं बताता हूं। एक लाइन जो 15 डिग्रीज को डिनोट करती है और आपका 5 and a half hours यहां से
अहेड है आगे, तो एक लाइन जो 15 डिग्रीज को डिनोट करती है, तो अगर ऐसी पांच लाइन को, साढ़े पांच लाइन को क्रॉस करती है तो कितना डिग्री हो जाएगा? 15 5 75 हो गया। और एक लाइन जो 15 डिग्रीज को करती है तो उसमें एक 15 का हाफ कितना हो जाएगा? 7 1/2। क्लियर? हाँ, 7 1/2 हो जाएगा ना। एक लाइन जो 15 को करती है तो उसका जब हाफ करेंगे तो 7 1/2 हो जाएगा। 15 का हाफ 7 1/2 होगा आपका। तो इसीलिए आप इसको आगे वाले को समझेंगे उसी के बेस पे। तो 17 75 1 1/2, तो उसको जब आप काउंट करेंगे तो देखिए आपके सामने जब जुड़ेगा तो जब इसको आप ऐड करेंगे तो ये हाफ का हाफ हो गया 5 7 2 7 then 82। सो 82 राइज टू 1/2 डिग्री, ये आपका कितना है? ये डिग्री ये इंडिया का स्टैंडर्ड टाइम है और वहीं से टेकन है, जो इंडिया का स्टैंडर्ड टाइम है वहीं से। सो देखिए नीचे देखिए, व्हाई डू वी हैव स्टैंडर्ड टाइम 82 राइज टू 1/2 डिग्री ईस्ट, ठीक है? सो ऑन द बेसिस ऑफ दिस एंड ऑन द बेसिस ऑफ द टाइमिंग वी हैव टेकन द स्टैंडर्ड टाइम, ये हो जाएगा। फिर आपका बुक में देखिए, लास्ट जो हमारी बाउंड्री टच करती है ईस्ट वाली, ये 97 डिग्री ईस्ट है और ये 68 डिग्री ईस्ट है। लेकिन पूरे वर्ल्ड की टाइमिंग हमारी, सॉरी वर्ल्ड की नहीं, पूरे इंडिया की टाइमिंग इंडिया की एक ही स्टैंडर्ड है, बाकी डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज में डिफरेंट डिफरेंट स्टैंडर्ड टाइमिंग है। जैसे अमेरिका में 7 स्टैंडर्ड टाइमिंग है, मतलब वहां पर अलग अलग टाइमिंग है, अलग अलग उस प्लेसेस की स्टैंडर्ड टाइम अलग अलग दिया गया है। क्योंकि इंडिया में अरुणाचल जो ईस्ट में है और गुजरात तक, सबकी एक ही टाइमिंग है, अलग अलग टाइमिंग नहीं है। अभी कुछ बोल, बच्चा एक सवाल पूछ रहा है लेकिन ड्यू टू द बैड नेटवर्क। यस टेल मी। यस आई एम लिसनिंग। इंडिया में मॉर्निंग होगा तो अमेरिका में रात होगा, कंफर्म है? इंडिया में जब ऐसा होगा तो देखिए, अब देखिए इंडिया और अमेरिका के टाइमिंग को कैसे आप क्लासिफाई करेंगे, अब थोड़ा सा इसको समझ लीजिए। अब देखिए इंडिया में जैसे मान लीजिए 5:30 बज रहा है वहाँ रॉयल ऑब्जर्वेटरी के टाइम से, इंग्लैंड के टाइम से, यहाँ पर हम 7 7 1/2 आवर्स एड है, तो यहाँ पर जाएंगे तो 0 जाएगा, 5:30 हो गया। अब यहाँ से और 7 जाते हैं, 7 जाता है ना, तो अगर इंडिया में 5:30 सुबह का बज रहा है तो क्लियर था, तो पहले मैंने बताया आपको क्या हो जाएगा, शाम के वहां पर 5 बज रहे हैं, शाम के 5 बज रहे हैं और ये क्या है 5 PM और यहाँ पर 5 1/2 PM। क्लियर? क्लियर था? इसी के बेसिस पर आप अगर आप चाहें तो उसको ध्यान से देख, टाइम जोन ऑफ द वर्ल्ड देखे तो आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस की टाइमिंग को निकाल सकते हैं, समझ सकते हैं। आ रहा समझ में आप लोगों को? किसी को कोई भी डाउट है तो पूछ सकता है। एंड स्टैंडर्ड जो टाइम बताया है उसके बेसिस नो सर, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो मैंने आपको बताया उसके बेसिस पे समझ लीजिए, ठीक है? बाकी इस लेसन में आपको कुछ भी नहीं समझ आ रहा तो पूछ सकते हैं, अदरवाइज दिस लेसन इज वेरी शॉर्ट एंड आई टेल यू एवरीथिंग। If you have any doubt, you can ask. So tomorrow, what will we do? This lesson is end up. If you have any doubt, you can ask. Then, so I want your opinion that we have to revise the social and political life lesson number 1. We have revised or. We have to move to the second lesson. क्या करा जाए? Second lesson पढ़ा जाए civics का कि पहले lesson को revise किया जाए? Sir, second lesson पढ़ा जाए। ठीक है। Sir, second lesson पढ़ा जाए।